हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे बॉटल्स एंड पाउचेस की सीलिंग स्ट्रेंथ की, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है ये चेक करने के लिए कि उस बॉटल या पाउच में अगर कोई फूड या लिक्विड प्रोडक्ट रखा गया है तो कहीं वो स्पॉइल ना हो जाए या लीक ना करे। उसे मैनेज करने के लिए प्रेस्टो वैक्यूम लीक टेस्टर प्रोवाइड करता है। इसमें हम नेगेटिव प्रेशर इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं एंड एक होल टाइम लगाते हैं ताकि वो वैक्यूम उसमें बना रहे। फिर टेस्ट स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको प्रिसाइसली पॉइंट ऑफ लीकेज देखने को मिलेगा, जिससे ये पता चलेगा कि अगर सैंपल हाई एल्टीट्यूड में या ज़्यादा प्रेशराइज्ड एनवायरनमेंट में रहता है तो कहीं वो लीक तो नहीं हो रहा। अगेन इंडस्ट्री 4.0 की तरफ जाते हुए प्रेस्टो देता है HMI टच स्क्रीन फैसिलिटी फॉर ईज ऑफ ऑपरेशन एंड डेटा एंड रिजल्ट को USB से निकालने की फैसिलिटी। बिकॉज प्रेस्टो हैज़ NABL एक्रेडिशन, इसीलिए एक्यूरेट टेस्टिंग के लिए मास्टर प्रेशर सेंसर से वैक्यूम पैरामीटर को कैलिब्रेट किया जाता है, जिससे रिजल्ट्स परफेक्ट मिलते हैं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन यू कैन कॉन्टैक्ट प्रेस्टो।